ये देखें नाज़रीन, ये हमारे घर के पास एक कोयलों का जोड़ा है। वो देखें दूसरा उसका जो खामंद है वो आगे आगे चल रहा है और उसकी जो बीवी है ये पीछे पीछे चल रहे हैं। ये लगता है भूल गए हैं कि इनके पर भी हैं। चली जा रहे हैं, चली जा रहे हैं, चली जा रहे हैं। तो देखें नाज़रीन, हम आपको दिखाते हैं। वो भी तो चल रहे थे, भी नहीं थे। वो कोई अलग ही मिशन में निकले हुए हैं नाज़रीन। और देखें वो हमारी आंखों से उधर मियाँ तो हो गया है उसका, अब उसकी बीवी चल रही है, हम उसको भी कैप्चर कर रहे हैं।